હેલો મિત્રો મારી આ યુટ્યુબ ચેનલમાં આપ સર્વનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ ચાર વિષય હિન્દી તારીખ અગિયાર ચાર બે હજાર પચીસને શુક્રવાર જિલ્લા શિક્ષણ સમિતિ અરવલ્લી મોડાસા અને દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષાનું સંપૂર્ણ પેપર સોલ્યુશન જોઈશું એમાં પ્રશ્ન એક છે પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજે તે એક હાથી ક્યાં ખાકર ક્યાં ખાકર બતાતા નહીં તો હાથી કેલે ખાકર બતાતા નહીં એ બે बुढ़िया कहाँ रहती है तो बुढ़िया एक जंगल में रहती है तरण झूला कौन कौन झूल रहे है तो डाली पत्ते और धरती झूल रहे हैं चार चूहा कपड़ा लेकर किसके पास गया तो चूहा कपड़ा लेकर दर्जी के पास गया पाँच कशीदाकार क्या करता है तो कशीदाकार कपड़े को कशीदा काटता है प्रश्न बे सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति करें तो एक चूहा था वह रास्ते पर जा रहा था उसे कपड़े का एक टुकड़ा मिला, वह उसे लेकर आगे बढ़ा उसने एक दर्जी की दुकान देखी। प्रश्न तरह अधूरे वाक्यों को पूरा कीजिए एक मेरे गांव का नाम सुनोक है मेरी माताजी का नाम आमा बदा जवाब अलग अलग आ नहाने के लिए हाथी सूंड में पानी भरता था चार एक चूहा रास्ते पर जा रहा था पाँच राहुल चौथी कक्षा में पढ़ता है प्रश्न चार दिए गए शब्द का प्रयोग करके वाक्य दीजिए एक बाघ जंगली प्राणी है ये मेरी किताब है हाथी सूंड में पानी भरता है मेरा भाई बरसात में खेल रहा है मैं झूला झूल जुल रही हूँ प्रश्न पाँच चित्र देख कर चार वाक्यों में लिखिए तो आ चित्र होली का होल, होली होली चित्र होली के त्योहार का है सभी बच्चे आपस में पानी से खेल रहे हैं बच्चों के पास बाल्दी में पानी है रंग बिरंगे पानी से पिचकारी भरकर छाट रहे हैं प्रश्न छ लिंग बदल कर वाक्य फिर से लिखिए एक वह लड़का है तो यह लड़की है बे वह राजा है तो वह रानी है यह दादा है तो यह दादी है प्रश्न सात विरुद्धार्थी शब्द नीचा तो ऊंचा, आसमान तो धरती आना तो जाना ब शब्दों का अर्थ लिखिए गज तो हाथी आसमान तो आकाश प्रश्न आठ दिए गए अंकों को हिंदी शब्दों में लिखिए तो सोल तो सोलह आठ तो आठ नौ तो नौ ओगनीस तो उन्नीस पंद्रह तो पंद्रह અહીં આપણો આ વિડીયો પૂરો થાય છે તો મિત્રો તમને આ વિડીયો ગમ્યો હોય તો લાઇક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ ચોક્કસથી કરજો બાય